हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आई होप मेरे फ्रेंड्स सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ अपने गार्डन ओवरव्यू शेयर करने वाली हूँ। ये मेरा हिबिस्कस की ब्लूमिंग जो है, ये 2 दिन पहले की है, जो बहुत ही फुल ब्लूमिंग पे हुई थी। इनमें बहुत सारी कलियाँ और बहुत सारे फ्लावरिंग हो रहे हैं। तो मैंने इसकी छोटी सी क्लिप पहले ही मैंने क्लिप बना ली थी। तो मैं इस आज संडे है, तो आज इसके साथ भी ये वाली क्लिप भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। 2 दिन से बारिश बहुत ही ख़राब हो चल रहा है हमारा यहाँ। तो यहाँ बारिश बहुत तेज़ आ रही है और आंधी तूफान भी बहुत तेज़ हो रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ प्लांट की स्थिति बहुत ही ख़राब से होने लग रहे हैं। लेकिन ये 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 2 दिन पहले का है, तो इसका बहुत ही अच्छा ये विस्कस फ्लावरिंग हो रहे हैं। ये देखिए कितने अच्छे इसमें कलियाँ आ रही है और इसके कलर भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। लाइट ये ऑरेंज है और बीच में मैरून सा कलर का है। और ये मैंने जितने भी जीनियाँ लगाई थी विनका, ये सारे मैंने छत पे शिफ्ट कर दी हूँ और यहीं पे बहुत ही अच्छे से इनकी ग्रोथ अच्छे से चल रही है। तो यहाँ पे है मेरे कुछ रोज़ में फिर से कटिंग कर दी थी, इसमें फिर से फ्लावरिंग आना शुरू हो गई है। ये मेरा विष्णु कमल है, जो मैंने सेकुलेंट के वैरायटी में आते हैं। इसको लक्ष्मी कमल भी बोलते हैं, विष्णु कमल भी बोलते हैं। और इसका एक बहुत सारा छोटा छोटा सा इनकी बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। तो इनको मैं अलग अलग छोटे छोटे से टूटे हुए कप में इसमें लगाती रहती हूँ। तो इसमें छोटे जो फ्लावरिंग भी आ रही है। थर्माकोल का मेरा एक टुकड़ा था, तो उसमें भी मैंने लगा दी हूँ, इसमें भी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। तो ये है मेरे कुछ इस तरह से गार्डन का नज़ारा, कि क्या क्या हमारे प्लांट अभी जितने भी हमारे सर्दियों के प्लांट थे वो सारे अब ख़त्म होने वाले हैं। और ये मेरे रोज़ के प्लांट में देखिए कि फिर से इनमें कलियाँ आने लगी हैं। हिबिस्कस भी ये सब कटिंग से लगाया हुआ है, इनकी भी ग्रोथ अच्छी से आ गई हैं। ये हमारा रोज़ का अलग अलग वैरायटी कलर है, इनमें भी फिर से कलियाँ बन रही हैं, कुछ कलियाँ ब्लूमिंग हो रही हैं। वहाँ नीचे मेरा एक ब्रह्म कमल का छोटा सा कटिंग लगाई हूँ। ये काफ़ी दिन से लगा रखी हूँ मैं। अभी इनमें 2 से 4 पत्ते हो रखे हैं। ये पत्तों से ही अच्छे से जर्मिनेशन इनकी बहुत अच्छी हो जाती हैं। ये मैंने पाइप के टुकड़े में लगा रखा है इस तरह से मोसरोज। इसमें जो छोटे छोटे से होल करके, और इनमें जब इसमें भी ब्लूमिंग स्टार्ट हो जाएगी तो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये आज बहुत तेज़ आंधी तूफान आया था, तो कुछ गमले इधर उधर हो गए, बारिश भी हुआ था इसलिए। और ये बोगनविलिया का कलर देखिए, बहुत ही खूबसूरत सा कलर हो रखा है। तो इस तरह से इनमें एक एक डाल पे, तो मैंने इसकी ना लंबाई इसकी बढ़ा रही हूँ, ताकि मैं इस बाउंड्री का इसको कवर कर सकूँ। और यहाँ पे है मेरा पिंक कलर का बोगनविलिया। ये सारा मेरा ग्लेडियस का बल्ब जो अभी तक चल रहा है। और यहाँ पे कुछ मैरीगोल्ड भी लगाई थी, तो उसमें भी कलियाँ बनने लगे हैं। कुछ टाइम में फ्लावरिंग भी आना शुरू हो जाएंगे। और देखिए फुल ब्लूमिंग पे है मेरा बोगनविलिया। और पर्सलिन की जो कटिंग है मोसरोज की, वो हमें लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, वो अपने आप सीड से ग्रो होते रहता है इसमें। ये मेरा मोगरा का प्लांट है, जो कि ये भी मैंने कटिंग के द्वारा ही लगाया हुआ प्लांट है। इसके मैंने बहुत सारी कटिंग, छोटी सी कटिंग मैं कहीं से लेकर आई थी और उसी से बहुत सारा प्लांट बना ली थी। तो इसमें देख रहे कितनी सारी इसमें कलियाँ हो रही हैं। तो इसकी अलग से मैं एक वीडियो शेयर करूँगी कि इसमें क्या मैं काम कर रही हूँ, कि इतने सारे बहुत सारे इसमें फ्लावरिंग आए थे। सुबह फूल पूजा के लिए भी निकाल लिया इसमें से, और बहुत सारे कलियाँ बन रही हैं। ये है मेरा वो हिबिस्कस, जो बारिश के बाद इसका ये हाल है, नहीं तो इसमें बहुत सारा फ्लावर था। और ये मेरा वाइट कलर का अपराजिता है, इसमें भी बहुत सारे फ्लावरिंग आते रहते हैं। अभी ये बहुत छोटा प्लांट है, लेकिन बुशी है, बिल्कुल घने सा प्लांट बन गया है। तो इसमें ना फलियाँ जो आते रहती हैं, टाइम से टाइम उनको हटाते रहते हैं, तभी इसमें अच्छी फ्लावरिंग होती रहती है।
और ये देखिए बारिश के बाद इसका फ्लावर का क्या स्थिति हो गया है। कलर इसके भी बहुत अच्छे हैं। इसका एक और मैंने वैरायटी लगाई हूँ, वो नीचे ग्राउंड में लगाई हूँ, वो लाइट बिल्कुल लाइट ये ऑरेंज में है। वो भी मिनिएचर की वैरायटी है, लेकिन इसमें बहुत सारी कलियां बनते रहती हैं, रोज़ बहुत सारे फ्लावरिंग होते रहते हैं। तो उसको मैंने एक रस्सी की मदद से ग्रुप में बांध दी हूँ। और ये मेरा अभी पहले ही वाला चल रहा है। ये भी मेरा कटिंग से ही मोगरा का लगाया हुआ है। इसमें भी देखिए कितने सारे कलियां बन रखी हैं। तो नीचे का इस तरह से चल रहा है। अमरूद में भी हमारे फल लगना शुरू हो गए हैं, और उसके बगल में मैंने संतरे का पेड़ लगाई हूँ, उसमें भी फल बनना शुरू हो गए हैं। इस तरह से हमारा ये गार्डन का व्यू है छोटा सा। आई होप आप सबको पसंद आया होगा। इधर मेरे ग्रो बैग में स्ट्रॉबेरी लगाए हुए थे, उसमें और ये अपराजिता का है, ये ब्लू कलर का अपराजिता है। इसको मैंने रस्सी की मदद से यहाँ पे शिफ्ट करने की कोशिश की हूँ, कि ताकि यहीं पे इसकी अच्छे से रस्सी पकड़ के इसमें, और ये ऊपर इसका बेल सा जाता है तो यहीं पे फैल जाएगा ये। और ये रेन लिली की छोटी छोटी सी मैंने ग्रो बैग में लगा रखी हूँ। ये मेरे एक ही पॉट्स में मैंने बहुत सारे कटिंग लगा रखी थी, बोगनविलिया की कटिंग लगाई, वो भी ग्रो हो चुका है। और यहाँ पे है मेरा सब रेन लिली, और ये सारे खुद विनका, बालसन, ये सब के अपने आप ही इनमें सीड गिरे रहते हैं, तो अपने आप पौधे निकलते रहते हैं। तो इसी तरह से मैं अभी इससे निकाली नहीं हूँ, ये सब फ्लावरिंग होने दे रही हूँ। बहुत ही स्ट्रॉबेरी का भी उसी में है। और ये मेरे क्रिसेंथेमम, कुछ में इस तरह से छोटी छोटी कलियाँ बन रही हैं। हालांकि ये उतने ज़्यादा फ्लावरिंग होंगे नहीं, पर फिर भी कलियाँ बन रही है तो मैं रहने दे रही हूँ। किसी किसी में मेरा टमाटर के पौधे निकल आए थे, तो उसको भी मैंने इसी तरह छोड़ दी थी। एक दो फल होने भी लगे हैं, इसलिए मैंने इनको सर्वाइव करने दिया इसमें। फिर कुछ टाइम बाद वो हो जाएंगे तो निकाल दूँगी उनको। फिर इधर भी मेरे बड़े से जो टब में लगा रखी थी मैंने क्रिसेंथेमम, सब में कलियाँ थोड़ी थोड़ी आ रही हैं। और क्रिसेंथेमम की ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई है। अब इस महीने में इनकी कटिंग भी लगाएंगे। सारे ग्रो बैग में हमारे टमाटर ग्रो हो गए हैं, और एक दो टमाटर रोज़ ही निकल जाते हैं। तो ये देखिए इसमें पक भी रहे हैं, और गुच्छों में भी हो रहे हैं। और ये वाले दूसरे में भी बहुत सारी मैंने गुलाब की कटिंग लगाई हूँ, और इसमें भी टमाटर हो रहे हैं, क्रिसेंथेमम है। ये देखिए ये भी बहुत ही अच्छा है। ये गोल वाले टमाटर हैं, तो जब भी हम सब्जियों के छिलके से टमाटर काट के वो करते तो हम सीड को इसी तरह से फेंक देते हैं, तो हो जाता है। ये सारे किचन कंपोस्ट में सीड तो गलता नहीं है, वो सब ग्रो हो जाता है। तो इस तरह से मेरा कुछ छत का नज़ारा है, कि ये बारिश के बाद का नज़ारा है। बारिश बहुत तेज़ आई थी, बहुत तेज़ आंधी तूफान हुआ था यहाँ पे। देखिए अभी थोड़ा थोड़ा मौसम बहुत तेज़ धूप निकला है, तो थोड़ा सा सूख भी किया। ये मैंने कल ही सारा सीढ़ी के पास का एक लाइन से सब शेडी एरिया में रखी हूँ मैं। इनको बहुत ज़्यादा धूप लगने की वजह से इनकी पत्तियाँ थोड़ी सी ख़राब हो रही थी, इसलिए मैंने स्टेयर में इस तरह से एक लाइन